जय जगन्नाथ बंधु मैंने मिटू मो यूट्यूब चैनल मिटू फार्मास तरफ आपको आउ गोटे नुआ वीडियो स्वागत करुच्चे। बंधु मैंने आज आलोचना करी गोटे सिरप ना हूँ ब्रोजिट एलएस जूनियर। जूनियर माने छोट पिला, छोट पिला ब्रोजिट एलएस सिरप कहीं व्यवहार करा जाय थाए बा आमे कहीं व्यवहार करि थाउ। ब्रोजिट एलएस सिरप ता विषय जानिबा, देले कौन लाभ पाइबे, कौन क्षति होता है, केते टंका पड़ुचे, केते दिन व्यवहार करेंगे सब जाने भी वीडियो शेष पर्यटन देखो जानतु ब्रोजिट एलएस जूनियर सिरप विषय। जब मैं चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ, बेल आइकन प्रेस करूँ, वीडियो शेष पर्यटन देखो। आसन बंधु मैंने आलोचना करवा जो ब्रोजिट एलएस जूनियर कफ सिरप विषय। बंधु मैंने ये हूँ आलम्बिक फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा प्रस्तुत करा बोतल आसूची देखु 60 ml। 60 ml को प्रायतः 90 टंका पड़े एमआरपी। बंधु मैंने जानवा ये कौन कौन मिसिक एथर अच्छी। बंधु मैंने एथर हूँ लिबो सल्बुटामोल सल्फेट आपंकर रहीगला आपंकर 0.5 mg। नंबर 2 रोचे आम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg। नंबर 3 रहीगला आपंकर गुआफेन्सिन 50 mg। बंधु मैंने जानिले आप ब्रोजिट एलएस जूनियर सिरप विषय। आसन जानवा बंधु मैंने कहीं व्यवहार करा जाय थाए। बंधु मैंने जो आने देखिए एतर लिखाई ब्रोजिट एलएस जूनियर, ता तल को लिखाई आपंकर ब्रोंको डायलेटर मिकोलाइट्स एंड एक्सपोर्टेंट सुगर फ्री रोचे। बंधु मैंने ये हूँ गोटे काश सिरपटी। आप लक्ष्य करते पिलार ठंडा हो जाऊँगी, ठंडा है नाकरू पानी दबा, आखिरू पानी दबा, ता सहित घड़घड़ टे हूँ पिला, काश कफ पलि आसा सहित नाक जाम हो जाऊँगी, अणनिश्वास हो जाऊँगी, शोला बेलू देखिए गोटे साउंड सौ भाई साउंड आसूँ। कारणटा हूँ आपंकर जो पिलार जो श्वासनली ये हूँ मिकोस जमिक रही जाऊँगी, मान जोटा आम नाकाड़ जमी सिंगाणी कफरा बाहर से जो लालगरा लगे रही जाऊँगी, जहाद्वारा कि पिला को अणनिश्वास हो जाऊँगी, काश हो ठंडा हो नाक पानी दौर आखिर पानी दौर घड़घड़ हो सब प्रकार समस्या को दूर करता आपंकर ब्रोजिट एलएस जूनियर सिरप। मोटामोटी पर जाना ये हूँ छोट पिला भल काश सिरप। जान बंधु मैंने यूजेसटा हूँ भल काश सिरप छोट पिला ता सहित आसन जाना साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट कौन बेले बेले आसे, बेले बेले हूँ पिला पतला झाड़ा जाए, झाड़ा लाल लाल झाड़ा पड़ता है, ता सहित टिके मुंड बुलेला भाया लगे कि ओठ सुखिला भाया लगे, पेटटा टे काटिके अपसेट लगे। कम केस देखा जाए। जदि ये केस देखुं औषध व्यवहार कर तुरंत ए बाबद डॉक्टर परामर्श करते। बंधु मैंने जाना डोजेस हूँ आपंकर छोट पूरा छोट पिला ड्रप आसूची, किंतु ये जो जूनियर कफ सिरपटी आपड़ दे पारे 10 वर्ष जहाँ पिला दे पारे। वर्षक आप 5 वर्ष दे पारे 2.5 ରୁ 5 ml दिन को 3 थर, कि 5 वर्ष ରୁ 10 वर्ष पिला दे पारे 5 ରୁ 7.5 कि 10 ml दिन को 3 थर। खाली पेटे खाई पारे, खाई सारिया पर खाई पारे, किंतु डोजेसटा डॉक्टर आपंकर पिलार कंडीशन ता वेट एज देखी दे था मन इच्छा सेमती व्यवहार करेंगे। ता सहित केते दिन व्यवहार करेंगे, जो पर्यंत आपंकर से जो प्रोब्लेमटा क्लीयर न से पर्यंत व्यवहार करेंगे, डॉक्टर परामर्श नहीं व्यवहार करेंगे। बंधु जानिले आसन जाना पाइबे किपरि, जेहेतु आपको आलम्बिक फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड प्रस्तुत करुच्ची भल दिन कंपनी आपण पाखे थी औषध दोकान सहजरे पाइपर। ठीक अच्छे बंधु मैंने आशा करुँच वीडियो भल लगी। जब वीडियो भल लगी है वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे, सांगसाथी मानक शेयर करेंगे। रोचे नमस्कार, जय जगन्नाथ।